यार दिवाली आने वाली है इसलिए मैं बिजली पटाखे लेकर आया। मैं इनको शाम को जलाऊंगा इसलिए छिपा कर रख देता हूँ। लेकिन तभी एक लड़का वहाँ पर पहुँच गया और सारे पटाखों को लेकर भाग गया। जब मैंने वापस आकर देखा तो सारे पटाखे गायब थे और तभी मुझे आइडिया आया, आज मैं होममेड पटाखा बनाऊंगा। मैंने पेपर का छोटा सा टुकड़ा लिया और फेविक्विक से चिपकाकर पटाखे की शेल बना ली। इसके बाद मैंने बहुत सारी माचिस ली और उनकी तीलियां निकालकर चाकू की मदद से ऊपर के मुंह को छील लिया और जलाने वाले हिस्से को भी छीलकर उसी में डाल दिया। अब मैंने वो सारा मसाला पटाखे की शेल में डाल दिया। उसमें बत्ती लगाने के बाद ऊपर से फेविक्विक लगा दिया और अब तैयार है हमारा होममेड पटाखा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में हैप्पी दिवाली लिखना ना भूलें।